Give her a huge round of applause. Hi everyone. My name is Anshita. So my title of my poem is Haan Shukr Hai. Haan Shukr Hai Kuch Alag Ho Raha Hai. Haan Shukr Hai Kuch Alag Ho Raha Hai. Hamara Desh Bhi Tarakki Kar Raha Hai. Shukr Hai Mere Un Kuch Bhaiyon Ka Jinhone Apne Hi Dharm Ki Izzat Na Ki. Shukr Hai Kuch Un Naujawanon Ka Jinhone Desh Mein Bahut Kuch Badla Hai. शुक्र है उन इंसानों का जिनमें इंसानियत नहीं थी। बेशक लड़कियां आज लड़कों से आगे है, बेशक लड़कियां आज लड़कों से आगे है, पर अल्लाह गवाह है कि आज भी सिर्फ कुछ सोच के जी लेती है। गवाह है वो कि उस बेरहमी के शिकार से बचने के लिए आज भी तपते चूल्हे में वो सिर्फ सपने सेकती है। किसी की सिर्फ गंदी नजरों से बचने के लिए वो अपनी जिंदगी घर पे निकालती है। मन में खुद उड़ने का शौक रखे वो अपनी बच्ची के भी पर काटती है। शुक्र है उन जालिमों का, उन जुल्मियों का जो चूल्हे के आगे बैठने की परंपरा को बनाए रखे हैं। शुक्र है उन भाइयों का जिन्हें एक बार अपने भाई होने पे तरस भी नहीं आई। खुदा भी देख के सोचता तो होगा, तरस तो खाता ही होगा ना, सुंदर चेहरे पे तेजाब फेंकते हुए क्या उसे दर्द नहीं हुआ होगा। वो इंसान है या जालिम, पशु है या खुदा, जो फक्र से अपने मजहब की धज्जियां उड़ाता है। मजहब की कद्र उसे क्या होगी जिसे इंसानियत के धर्म का अंदाजा भी ना हो। फिक्र उसे क्या होगी जिसे अपने खून के रिश्ते की परवाह भी ना हो। उस भद्दी गंदी आग में जली तो आसिफा भी थी, जली तो निर्भया भी थी, और जला था परिवार, जले थे सपने, जला था भविष्य। शर्म बेच के हैवानों की तरह कांड करे उन लोगों ने, शर्म बेच के हैवानों की तरह कांड करे उन लोगों ने, और फिर एक बार किसी गीता और अंजलि के सपने जबलपुर तक सिमट के रह गए। फिर कोई माया और सीता की 18 साल में बेमन से शादी कर दी। शुक्र है उन लड़कों का जो अब भी चौड़ में घूमते हैं, शुक्र है उन लड़कों का जो अब भी चौड़ में घूमते हैं, मर्द जात पे धब्बा लगने पे भी अपने ऊपर घमंड रखते हैं। एक खौफ और बढ़ गया उन जालिमों का, एक खौफ और बढ़ गया उन जालिमों का इस देश में कि शायद शायद आज मेरी बेटी सलामत घर आएगी। एक दर्द और बैठ गया उस बाप में जिसकी बेटी आंखों में सपने दुनिया घूमने के रखती है। एक शक और बन गया उस लड़की में जब किसी अजनबी ने बहन जी बोलकर मात्र रास्ता पूछ लिया। एक भरोसा और टूट गया उस भाई का कि अब मेरी बहन सुरक्षित है। एक डर और बन गया उस बड़ी बहन के मन में कि जो उसके साथ हुआ वो छोटी के साथ ना हो। फख्र की बात है ना, उन सपनों पे तुमने लगाम लगा दी, उन सपनों पे तुमने लगाम लगा दी जो इत्मीनान से अपने रस्तों पे बस उड़ना चाहते थे। उन नादान बेरहमों को न नन्ही आंखों की मासूमियत दिखी, न आंसुओं का दर्द। एक बार फिर एक माँ ने मना कर दिया किसी लड़के पे भरोसा करने से। शुक्र है बेशर्मी जरा भी नहीं छूटी उनकी, शुक्र है बेशर्मी जरा भी नहीं छूटी उनकी, वरना अगर बेटी उनकी ही कुछ पूछ लेती तो सिर्फ हिंदुस्तान का एक बार फिर झुक जाता। पन्ने पलटे गए अगर यहाँ के तो चौथे नंबर का जुल्म रेप आता है हमारे देश में। रिश्तेदारों की असलियत आती है अलग ही भेष में। मैं पूछना चाहती हूँ कुछ उन लोगों से, क्या नजरें झुकी थी तुम लोगों की जब वो चिल्लाई होगी, क्या सोचा था पल भर उसे छोड़ने का जब उसने कहा था जाने दो मुझे। तुम लोगों के सपने नहीं थे, जिंदगी से मतलब भी नहीं था, पर हाँ उन्हें था। वो है हमारे साथ अब भी यही। कई पिता के सपने अब अपनी बेटी की मात्र जिंदगी से जुड़ गए। जो कभी सोचा करता था अपनी बेटी को आगे बढ़ता देखना, वो अब उसे हर बात में टोकने लग गया। कपड़ों से अगर पता पड़े चाहत उसकी, कपड़ों से अगर पता पड़े चाहत उसकी, तो भाई साहब वो 2 साल की भी थी और 2 महीने की भी थी। मजहब से अगर देखा जाए तो वो हिंदू भी थी, वो मुस्लिम भी थी। बुरखा डाले घूमे वो या पहने कपड़े छोटे, नजरों में कोट तुम्हारी है और उस पे इल्जाम लगा के डोले। जो चाहते थे अपनी बिटिया को दूसरी सानिया मिर्जा बनाना, जो चाहते थे अपनी बिटिया को दूसरी सानिया मिर्जा बनाना, अब सोचते हैं कहीं वो दूसरी आसिफा ना बन जाए। पापा इस छोटे शहर में मैं आगे नहीं बढ़ सकती, शायद नहीं बढ़ सकती बेटी, पर जिंदा रह सकती है। शब्द थे ये उस पिता के जिसे फिक्र थी अपनी नन्ही जान की, जो कहता था कभी किसे कोई नहीं रोक सकता, वही पिता अब कहता है नहीं उड़ने दे सकता, दे दे मुझे माफी, जीले बस तू मेरी बच्ची, सिर्फ यही है काफी। शुक्र है उन पढ़े लिखे गवारों का जिन्हें इज्जत करना अब तक ना आया, शुक्र है उन पढ़े लिखे गवारों का जिन्हें इज्जत करना अब तक नहीं आया। अगर वो बेटी हिंदुस्तान की कुछ कर जाती, शर्म से एक बार फिर मर्दों की नजरें झुक जाती। उड़ने दिया होता अगर उसे तो तेरी मर्दानगी कम हो जाती,
एक बार फिर किसी बात की बिटिया शर्मा जी के बेटे से कुछ अच्छा कर जाती, पर कर्मा लौट के जरूर आएगा, कर्मा लौट के जरूर आएगा। अगर तू बच गया है जालिम तो लाखों की बद्दुआएं तुझे रुलाएगी। तू विश्वास कर मेरा, सब्र रख, तुझे नरक में भी जगह नहीं मिल पाएगी।